तो गाइस यहाँ पे मुझे ना अपने सब्सक्राइबर्स मिल गए थे। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हो देखो खुशी। सलाम नमस्ते। तो शायद ना आज आपको मेरी वॉइस में थोड़ा सा चेंज लग रहा होगा क्योंकि फाइनली मेरा माइक आ चुका है जिसका मैं काफी टाइम से वेट कर रही थी। तो मैं ना जल्दी से आपको बता देती हूँ कि हम आज क्या क्या करने वाले हैं। तो सबसे पहले ना हम लोग जा रहे हैं NSD क्योंकि हम लोगों का जो प्ले था प्रेमचंद की लड़कियां वो दोबारा से हो रहा है एक फेस्टिवल में BRM जिसका नाम है भारत रंग महोत्सव। तो वो एक इंटरनेशनल महोत्सव होता है जिसके अंदर थिएटर्स होते हैं और बाकी बहुत सारी चीजें होती हैं। तो जल्दी से आप जाके व्लॉग देखो और मुझे कमेंट में बताओ कि आपको क्या पसंद आया मेरे व्लॉग में। बाय बाय। हम जा रहे हैं अब अंदर। वैसे तो मेरे से जाते हैं लेकिन आज कुछ स्पेशल है, हमारा प्रोग्राम है तो इसलिए हम जा रहे हैं अंदर। तो गाइस अब हम लोग आ चुके हैं अंदर और अभी हम लोग जा रहे हैं अभी मंच। स्मेल तो नहीं आ रही। हरिओम हरिओम। कोई फुर्सत में नहीं है, सब यहाँ पे काम कर रहे हैं। सरकार वाली विपत्ति में हूँ, माता की घर वाली नहीं रही। हम दोनों उसके सराहने करके रहे धमाका जो मगर वो हमें जगह देगी, तबाह होगी, घर नष्ट हो गया। एक रोटी देने वाले में नहीं रहा वाले नहीं। हाँ, सबसे पहले म्यूजिक आएंगे, अनाउंसमेंट खत्म, तुम्हारा म्यूजिक इन। जैसे म्यूजिक इन होगा करते मुझ जाएंगे। A few moments later. तो गाइस अभी हम सब रेडी हो चुके हैं और आज मैंने ये पहना है सूट। तो आज मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि क्या हो रहा है क्योंकि ना सब कुछ इतनी जल्दी जल्दी हो रहा है, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। अरे डर लग रहा है। तुम थोड़ा सा इनको कपड़े दिखाने में भी हेल्प करोगे ना? नहीं वो खुल जाएगा पेट में। आप लोगों को कॉस्ट्यूम मिल गया ना? आखिर में पंडित जी अब वो है हमारे साथ, क्या चाहोगे? मुझे तो लगा चिलम फुक्कत पड़े। क्या दीदी कहीं भी कुछ ही बोल देती हो। ममता बाबू आप मेरी कच्ची नहीं लाए हो? हाँ मामा जी। हाँ जी। कहने की बात है। सच तो ये है, जमींदारी गए हुए तो बरसों हो चुके हैं। अत्याचार होगा, तुम चुप मत होना, न सिलना अपने होठ अन्याय के विरुद्ध। सत्ता पितृ सत्ता के भय से तुम बदनाम अपने अंदर ही कई खिड़कियां बनानी है, अपने अंदर ही कई खिड़कियां बनानी है। मुझे गायक में जो लोग जुड़े हुए थे, कबीर खान, खुशी खान, बारा खान, तनिष्का, पूजा वेद विख्यात। I will request all of the artists please come on stage. प्रक्रिया सहायक कौस्तुभ भारद्वाज, मनन दीवान, अचिंत्य कुमार, अमन सिंह, अभिनीत सिंह, कबीर खान, अब होगा मेरा, अब इनको जाना चाहिए। खुशी खान, जाओ मैं जाओ।
अरे ओए और तो आपको बहुत हुआ। सोच कॉन्सेप्ट में और थीम में इन सब में कोई प्रॉब्लम नहीं आई? अरे सर को तो ले लो यार वहाँ से भी आ रहे हैं मैं भी तो भाई मिलते हैं और जल्दी। केशव साइनिंग आउट। कैसे लगा बैक स्टेज का गुड नाइट मैम। से कम भी हो जाएगा। नमस्कार सर, कैसे हैं आप? गगन सर आप सुनाओ। एकदम बढ़िया। रागा पहचान लिया। जा बेटा जा। और ये मम्मी जी हाय सब बच्चों ने बहुत अच्छा किया। हेलो हेलो। क्या लगता है? वास्तवी हाय आपका नाम क्या है? रमा माय नेम इज रमा। ये कथक केंद्र से भाई ने जो एक्सीडेंट के बाद में भी संभाला है ना, कल इसका एक्सीडेंट हो गया था और ये आज फिर भी आया है। लगी हुई है बहुत डेंजर हो गया था। बहुत डेंजर। ऐसे करके मैं मूव कर रहा हूँ। बहुत संभाला कमर में भी हाँ थोड़ी ज्यादा को लगी। जरूर दिखा देना हाँ गर्दन अभी तो मैं डॉक्टर की भी नहीं गया। ब्लॉग मैंने देखा मुझे बहुत मजा आया। तुम्हारे जो सूट्स वगैरह होते हैं ना तुमने कहाँ से खरीदे मुझे पता चल जाता है। बोल भूल गई। अभी आप ब्लॉग बनाते हो भाई ऐसे सबको मिलनी चाहिए। सारी हेल्प करते हैं पापा लेके भी जाते हैं बहुत दूर दूर। अभी रिसेंटली घूम के तो आए थे मनाली। बनने से पहले कैसा था, बिगड़ने के बाद कैसा हो। समय का कुछ भरोसा नहीं है, कब कहाँ कैसे कब क्या कैसे हो जाए। कुछ देर पहले क्या था और कुछ देर पहले देखो क्या हो गया। ठीक है दादा। दूसरे की माइक में आवाज आ रही थी। तुम अपने आप को कंट्रोल कर रही हो, इसकी भी आवाज आ गई थी कि तुम हंसना अपना कंट्रोल कर रही हो। सर मैंने बहुत मुश्किल से बोला चुप वो गिरा ऐसे धड़ाम से, उधर वो गिरा इधर वो गिरी। तो ऑडियंस को लगा ना कि ये डिजाइन है, प्ले का हिस्सा है। अच्छा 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 अच्छा। ऑडियंस को लगा कि प्ले का हिस्सा है, उनको नहीं लगा कि जानबूझ के गिरा, उनको लगा चक्कर ऊपर आगे वो गिर गया। उधर वो गिरा इधर वो गिरी। यानी कि ऑडियंस की मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई। ये शो खत्म होने के बाद कुछ ऐसा लगता है ऑडिटोरियम। पूरी क्या नाम है इसका ऑडिटोरियम का? अभिमंच NSD नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा, उसके इनसाइड है ये अभिमंच ऑडिटोरियम। बड़े बड़े एक्ट्रेस ने यहाँ पे अपना अनुभव दिखाया है और एक्टिंग की है और प्ले किया है, चाहे नवाजुद्दीन सिद्दीकी और राजपाल यादव हो और बहुत बड़े बड़े राज बब्बर साहब हो, ओमपुरी साहब हो, काफ़ी बड़े बड़े दिग्गज एक्टरों ने यहाँ पे परफॉर्म किया है। आज का परफॉर्मेंस स्पॉट। ये देखो कितनी प्यारी गैलरी है जहाँ पे सब एक्टर्स के फोटोग्राफ्स लगे हुए हैं जिन्होंने यहाँ पे आज तक परफॉर्मेंस की है। बच्चों के पुराने फ्रेंड्स मिल रहे हैं जो उनके साथ एक्ट करते थे। एक गैलरी वो रही और एक गैलरी ये रही। अच्छा ये बच्चों के जयंता सर हैं, ये देखो। शायद वो वाले दूसरे वाले सर
और आज खुशी को फिर एक बार सर्टिफिकेट मिल चुका है यहाँ से, तो खुशी एक बार दोबारा से फोटो सेशन कराएगी यहीं पर विद सर्टिफिकेट्स। ये खुशी ने पहले भी कर रखा है 2018 में, बिल्कुल सेम टू सेम यही लुक, और ये देखो उसका सर्टिफिकेट। ये देखो भाई, ये लुक देखो, ये नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा है और ये फाइनली बच्चों को सर्टिफिकेट्स मिल चुका है। देखो खुशी, कबीर और ज़ारा। ये देखो यहाँ की लॉबी, लाइब्रेरी सब कितना प्यारा है यहाँ पर। भारत रंग महोत्सव इंटरनेशनल RMNST 2026। ये देखो, ये बॉबला कैट है। नागरों को मार देगी। ये देखो भाई यहाँ का गेट, मेन गेट एंट्रेंस। पापा ये देखो, हर बार ये नक्शा चेंज होता है। ये मेन गेट है NSD का। ये देखो NSD, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा। 2000 years later. तो गाइस यहाँ पे हम लोग आए थे सगाई में, लेकिन रात के 11 बज रहे थे तो हमें कुछ खाने को नहीं मिला, और इतना कुछ होने के बाद भी कुछ नहीं मिला। पानी तक नहीं मिला, कॉफी तक नहीं मिली हमको। अरे मुझको क्या मिली है? कॉफी। मुझको तो गुलाब जामुन तक नहीं मिला। गाइस यहाँ पे हमें कुछ खाने को तो मिला नहीं, तो सारे कजन्स का मीटअप भी हो गया। तो गाइस यहाँ पे मुझे ना अपने सब्सक्राइबर्स मिल गए थे शादी के अंदर ही, और यहाँ पे सब मेरा चैनल देखते हैं, सब सब्सक्राइब करते हैं मेरे को। मुझे यहाँ पे मिले थे तो बड़ा अच्छा लगा। तो गाइस यहाँ पे ना मुझे मेरे बड़े पापा मिले थे, तो बड़े पापा ने मुझे बताया कि वो जो नमाजुद्दीन सिद्दीकी है उन्हीं के घर के पास रहता है। तो अभी कुछ बताएंगे कि उनका घर कितना पास। वो हमारे घर पिछली गली में है, हमारे करीबी है बिल्कुल। आपके घर के पास रहते हैं? बिल्कुल। तो आपने भी देखा होगा उनको काफी बार? देखा है, बात भी होती है। हाँ बात भी होती है। जब वो एक्टर नहीं बने तो आते जाते रहते होंगे, मच्छी पकड़ते थे। तो गाइस जहाँ पे आज मेरा प्रोग्राम था वो वहीं से सीखे हुए एक्टिंग, और आज वो प्रोग्राम लास्ट तक खत्म हो चुका है बिल्कुल। तो गाइस उन्होंने मुझे फोटो दिखाया नवाज सर के साथ। ये देखो, ये मेरे दादा हैं और वो नवाज सर हैं। हाँ सही कह रहे हो, सच कह रहे हो। हाँ बोलो। गाइस ठीक हो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ये मेरी बहन है। गाइस ये मुझसे झूठ बोल रहे थे, कह रहे कि मैं भी सारे ब्लॉग्स देखता हूँ, मैंने अभी चैनल सब्सक्राइब करा है इनके फोन से। ये झूठ पकड़े गए। देखिए इनकी जगह लिए आपको कहीं भी मिल जाए तो उनको झूठा बोल के भाग जाना। उन्होंने रखा मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, झूठ बोल देखो खुशी। यहाँ पे आके ना मेरे बहुत सारे फॉलोअर्स बढ़ने वाले हैं। मैंने सबके फोन से अपना चैनल सब्सक्राइब कर दिया और आधे लोगों ने कर रखा था। देख लो मेरे ब्लॉग, ठीक है? तुम भी आओ मेरे ब्लॉग से। ये लो। तो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय खुशी का व्लॉग। हे गाइस, वेलकम बैक टू खुशी। देखो गाइस उनको मैं याद आ गया फोटोज क्लिक कराने के लिए, तो कितनी सुंदर बन कर रही है। तो गाइस यहाँ पे ना मेरे बाल देखकर सब मेरे को टिप्स दे रहे हैं, सब मेरे को टिप्स दे रहे हैं कि बाल बढ़ा, ये कर वो कर। सलाम कर रहा है हमारा। क्या कह रही है दादी, अब बताओ। कलौंजी और वो प्याज मेथी, ठीक है, इसको मिक्स करके तेल में पका ली। नहीं बड़े तो गारंटी वो भी बताया वो। तो गाइस ये मैंने ब्रेड जिनके ऐसा है, इधर भी देखो यार। अरे क्या बोल देखने कितनी स्ट्रेस ले रही है। चलिए मुझे फोटो खिंचाना। तो यही तो मेरा आज का ब्लॉग। आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब करके जाना और एक छोटा सा कमेंट भी करके जाना। जब तक मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय। ठोक लीजिए, 5000 लौटे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ।